ज़्यादा हल्का है ये, और यहाँ से इस तरीके से खुल जाता है। और अंदर देखते गाइस अब क्या है इसके। वाह गाइस यार, ये भी बहुत ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी है। अब सुन लो तुम मेरी बात, कहाँ ढूंढोगे चलो अब इसको असेंबल करते हैं और फिर आपके सामने अब सुन लो तुम मेरी बात, कहाँ ढूंढोगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से ये थोड़ा सा रेडी हो गया है हमारी ईगल।